अगर आप में हिम्मत है तो बताइए, इसे काटने के बाद केक निकलेगा या टमाटर? जिनको लगता है इसके अंदर टमाटर निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में टी लिखे, और जिन्हें लगता है इसके अंदर केक निकलेगा वह सब्सक्राइब करके कमेंट में के लिखे। चलो अब काट कर देखते हैं कि इनका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को तो सभी लाइक करते हैं, लेकिन आज देखते हैं अपने सुपर हीरो पापा के लिए कौन लाइक करके कमेंट में ये वाला इमोजी भेजता है। दोस्तों, ये तो टमाटर निकला। जिनका जवाब सही है वह कमेंट में टी लिखे।